कुत्ते क्यों घास खाते हैं? VCA एनिमल हॉस्पिटल्स के मुताबिक, हालांकि चरने से एक और पाचन संबंधी जरूरत पूरी हो सकती है। कुत्तों को अपने आहार में रफीज की जरूरत होती है और घास फाइबर का एक अच्छा स्रोत है। रफीज की कमी से कुत्ते की भोजन पचाने और मल त्यागने की क्षमता प्रभावित होती है, इसलिए घास वास्तव में उनके शारीरिक कार्यों को अधिक सुचारू रूप से चलाने में मदद कर सकती है। ते कौन सी घास खाते हैं? पर्थ वेट केयर के मुताबिक उनमें से ज्यादातर वास्तव में गेहूं के घास हैं। गेहूं के घास गेहूं के पौधे की ताजी अंकुरित ग्लूटेन मुक्त पत्तियां हैं। गेहूं